إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز حاضرین گرامی بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النحل کی دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں ان دونوں آیتوں میں اور اس کے بعد کی دو تین مزید آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیا اور قربانی کا حج کا اور ذیقعدہ اور ذیحجہ کا مہینہ جب آتا ہے تو آپ کو منبر و محراب سے علماء کے ذریعے خطبہ کے ذریعے یا حج قربانی اور دیگر چیزوں سے متعلق بہت ساری باتیں سننے کو ملتی ہیں وہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی تذکرہ ہوتا ہے اس لیے کہ قربانی کا تذکرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے کے بغیر ادھورا حج کا تذکرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے کے بغیر ادھورا اور اللہ کی توحید کا تذکرہ ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے کے بغیر ادھورا اللہ رب العالمین سے دعا مانگنے کا تذکرہ ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے کے بغیر ادھورا خاندانی زندگی ہمیں کیسے گزارنی چاہیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے کے بغیر یہ تذکرہ ادھورا فیملی میں ہمارا کردار کیا ہونا چاہیے ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے کے بغیر یہ تذکرہ ادھورا ہے خاندان میں ہمیں خاندان والوں کے ساتھ معاملات کیسے کرنا چاہیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے کے بغیر یہ تذکرہ ادھورا مہمانوں کا استقبال اور مہمانوں کے خاطر تواضع ہمیں کیسے کرنی چاہیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے کے بغیر یہ تذکرہ ادھورا اور اسی لیے آج کے اس خطبہ اجماع میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ان کی زندگی ان کی بایوگرافی کا ایک مختصر اور ہلکا سا تذکرہ آپ کے سامنے انشاءاللہ میں کرنے کی کوشش کروں گا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پیغمبر ہیں اللہ کے رسول ہیں اللہ نے انہیں اپنا خلیل کہا اللہ نے انہیں اپنا دوست کہا ابراہیم علیہ السلام کو پوری دنیا کا اللہ نے امام قرار دیا انی جاعلک للناس اماما ابراہیم علیہ السلام کے طریقے کو ابراہیم علیہ السلام کے راستے کو فالو کرنے کا اللہ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا اور اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کو ابراہیم علیہ السلام کی سیرت ان کی زندگی سے سبق حاصل کرنے کا حکم دیا قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ
इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में तुम्हारे लिए नमूना। सवाल ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा क्या काम किया कि अल्लाह ने उनको अपना दोस्त बना लिया। सवाल ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा क्या काम किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें दुनिया का इमाम बना लिया। सवाल ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा क्या काम किया कि अल्लाह ने अपने नबी को इब्राहिम के रास्ते पर चलने का हुक्म दिया। सवाल ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा क्या काम किया कि अल्लाह ने हम मुसलमानों को उनकी जिंदगी में नमूना और उसवा करार दिया। आइए इन सारे सवाल के जवाब हासिल करने की कोशिश करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का पहला और बहुत बड़ा सबक ये है कि मुसलमानों को हमेशा अपने रब का फरमाबरदार बनकर रहना चाहिए। मुसलमानों को हमेशा अल्लाह की तौहीद का इकरार करना चाहिए। इंसानों को चाहिए कि वो अपने रब को तलाश करें, वो रब जिसने इन्हें पैदा किया, जिसने इन्हें नेमतें दी, जिसने इन्हें जिंदगी दी, जो इन्हें खिलाता है पिलाता है, जो इनकी जिंदगी के अंदर मुख्तलिफ चीजें जो है जमा करता है मुहैया करता है इनके लिए, उस रब का फरमा बरदार बन करके, उस रब के रास्ते पे चल करके, उस रब की तौहीद का इकरार करके, उसको अपना माबूद मान करके एक इंसान को बतौर खास एक मुसलमान को जिंदगी गुजारना चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी आप देखें कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस माहौल में पैदा हुए वो माहौल बुतों का पुजारी था, बुतों की इबादत करने वाले लोग थे, पूरा इलाका बुत परस्ती में डूबा हुआ था। यहाँ तक कि ये सारे लोग खुद बुत बनाते थे, खुद मुजस्मे बनाते थे, बेचते थे, खरीदते थे, सजदे करते थे, रुकू करते थे, उनके सामने झुकते थे, दुआएं मांगते थे, गरज ये की हर तरह की इबादत का काम उन बुतों के लिए अंजाम दिया करते थे। खुद अपने घर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस घर में पैदा हुए उस घर में भी उनका अपना बाप बुतों का बनाने वाला, बुतों का बेचने वाला, बुतों की खरीदे फरोख्त करने वाला, बुतों के सामने झुकने वाला, बुतों के नाम पर सजदे करने वाला, ये सारे काम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बाप किया करता था। ऐसे माहौल में इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस माहौल में ढल नहीं गए, उन चीजों को अपना नहीं लिया, उन चीजों को इख्तियार नहीं किया कि चलो सारे लोग यही कर रहे हैं मैं भी यही करता हूं, बल्कि उन्होंने अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तलाश में लगा दिया, माबूद की तलाश में। मेरा रब कौन है? क्या ये पत्थर मेरे रब हो सकते हैं? क्या ये मुजस्मे मेरे रब हो सकते हैं? क्या ये सारी चीजें मेरे नफा और नुकसान की मालिक है? अल्लाह ताला ने जिक्र किया। आप बार बार सुनते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस जमाने में पैदा हुए बुनियादी तौर से जहां बुतों की इबादत की जाती थी वहीं पर तीन तरह के लोग और मौजूद थे। वो तीन तरह के लोग थे, एक वो लोग जो सितारों की इबादत करने वाले थे, एक वो लोग जो चांद की इबादत करने वाले थे, एक वो लोग जो सूरज की इबादत करने वाले थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सोचा चलो इनको आजमाया जाए, अगर इनमें से कोई रब है तो पहचान लिया जाएगा। सितारे को देखा कहा ये मेरा रब है, लेकिन सितारा डूब गया तो कहा ला उहिब्बुल आफिलीन, मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता। सितारे का रब होना खत्म हो गया, कैंसिल रिजेक्ट कर दिया। चांद निकला कहा हा रब्बी, ये मेरा रब है। फलम्मा अफला, चांद भी डूब गया सुबह हुई तो قال لئن لم يهديني ربي لأكونن من القوم الضالين, तो ये नहीं कहा कि सूरज मेरा रब है बल्कि कहा अगर मेरे रब ने मुझे हिदायत का रास्ता नहीं दिखाया मैं गुमराह हो जाऊंगा। فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر, जब सूरज निकला सुबह हुई और सूरज ने पूरी दुनिया को रोशन किया, चमकता दमकता हुआ निकला, हाजा रब्बी, कहा ये मेरा रब है, हाजा अकबर, ये सबसे बड़ा है। फलम्मा अफलत, लेकिन जब शाम हुई सूरज भी डूब गया, सूरज की रोशनी खत्म हो गई, रात के अंधेरे ने सूरज की रोशनी को खत्म कर दिया। قال يا قوم اني بريء مما تشركون, कहा मेरी कौम के लोगों मैं उन तमाम चीजों से अलग हूँ जिनको तुम शरीक करते हो, जिनको मेरे रब के साथ तुम जो है पार्टनर बनाते हो। और उसके बाद वो जुमला कहा जो कुर्बानी के मौके से जानवर को ज़बह करते हुए हम दुआ करते हैं, इन्नी वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तर अस्समावाति वल अर्ध हनीफ़ा वमा अना मिनल मुश्रिकीन। यह है तौहीद, यह है अकीदा, यह है रब को मानना। सारी दुनिया एक तरफ, हम अपनी तौहीद से कभी समझौता नहीं कर सकते, हम अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं कर सकते। कहा मैं अपना चेहरा
उस जात की तरफ फेरता हूं जिसने आसमानों को पैदा किया, जिसने जमीनों को पैदा किया, जिसने सितारे चांद और सूरज का सिस्टम बनाया। वना अना मिनल मुशरिकीन, और ऐ मेरी कौम के लोगों, मैं उसके साथ किसी को शरीक नहीं बनाता। मेरे भाइयों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमें ये सबक देती है कि लोगों, सारे बातिल माबूदों को छोड़कर, सारे मजारों दरगाहों को छोड़कर, सारे मुजस्मों और झूठे माबूदों बातिल माबूदों को छोड़कर एक अल्लाह की तरफ पलट आओ, जो अल्लाह तुम्हारा माबूद है, जो तुम्हारा रब है, जो तुम्हारा मुश्किल कुशा है, जो तुम्हारा हाजत रवा है, जो तुम्हारा गमखार है, जो तुम्हारा जो गरीब नवाज है, जो बंदा नवाज है, जो लोगों को नवाजने वाला है, उसी एक जात की तरफ पलट आओ। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमें सबक देती है। ये टोने, ये टोटके, ये मनके, ये धागे, ये छल्ले और ये तावीज, ये सारी चीजें पहनना छोड़ दो, ये शिर्क है, ये सारी चीजें तुम्हारे लिए नफा और नुकसान की मालिक नहीं है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमें ये मैसेज और ये पैगाम देती है, ये पहला सबक। और इसी में बातें बहुत सारी हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों को देखा, कौम के लोग बुतों के सामने झुकते हैं, कौम के लोगों से सवाल किया, मा हाज़िही तमाथीलु लती अंतुम लहा आकिफून, क्या मेरी कौम के लोगों जवाब दोगे, ये मुजस्मे जिनके सामने तुम झुकते हो ये है क्या, इनकी हैसियत क्या है, क्यों झुकते हो? आलू वजदना अबाना लहा आबिदीन, क्या इब्राहिम हमने अपने बाप दादा को ऐसा करते हुए पाया, इसीलिए हम इनकी इबादत कर रहे हैं। ये कोई जवाब नहीं है, ये कोई जवाब नहीं है, लेकिन देखा था अपने बाप दादा को इबादत करते हुए, कहा हम ऐसे ही कर रहे हैं, बाप दादा को देखा। इब्राहिम अलैहि सलाम ने कहा लकद कुंतुम अंतुम व आबाउकुम फी ज़लालिन मुबीन, कहा बात अगर ऐसी है तो सुनो, तुम और तुम्हारे बाप दादा सब के सब खुली हुई गुमराही में हो। तुम्हारा रब कौन है मैं बताता हूँ, बल रब्बुकुम रब्बुस समावाति वल अर्द अल्लज़ी फ़तरहुन्न, कहा तुम्हारा रब वो है जो आसमान और जमीन का रब है और उसी ने आसमान और जमीन को पैदा किया। वाना अला ज़ालिकुम मिनश शाहिदीन, और मैं इस बात पर गवाहों में से हूं, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह ही तुम्हारा रब है, तुम्हारा माबूद है। मेरे भाइयों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से सबक सीखो, तौहीद का सबक सीखो, अकीदे का सबक सीखो, अल्लाह के साथ किसी और को शरीक न करने का। दुनिया क्या कर रही है करने दो, दरगाहों पे जा रही है, मजारों पर जा रही है और गैरों से गैरुल्लाह से औलाद और न जाने क्या क्या मांग रही है, उनको समझाओ। बात समझते हैं तो ठीक है, नहीं समझते हैं अपनी तौहीद से, अपने अकीदे से कभी भी समझौता ना करो। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमें पैगाम देती है। दूसरी बात, दूसरा मैसेज ये है मेरे भाइयों कि हम और आप सिर्फ अपने लिए जिंदगी ना गुजारें, सिर्फ अपने लिए जिंदगी ना गुजारें, अपनी फैमिली के लिए, अपने खानदान के लिए, अपने बीवी बच्चों के लिए अपने आप को बेहतरीन बना करके रखें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मामला देखें, एक मौका ऐसा था इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कोई औलाद नहीं थी, कोई औलाद नहीं थी, उम्र 80 साल से जायद हो गई, उम्र 80 साल से जायद हो गई, लेकिन मायूस नहीं हुई अल्लाह ताला से, दुआ करते रहे रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ऐ अल्लाह एक नेक और साले औलाद दे दे, ऐ अल्लाह तुझसे औलाद का सवाल करता हूं। ये तौहीद का तकाजा है, मांगा जाए तो उसी से, फरियाद किया जाए तो उसी से, और औलाद ये जरूरत है इंसान की, इंसान चाहता है, इंसान के दिल में ख्वाहिश होती है, इंसान मांगे जरूर मांगे, जिंदगी के किसी भी लम्हे में मायूस ना हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी ये सबक देती है, लोगो मायूसी का शिकार ना हो, मांगो अल्लाह से, मांगते रहो मांगते रहो, तुम्हारा काम मांगना है, उसका काम देना है। रब्बी हबली मिनस सालिहीन, मांगा मांगते रहे। अल्लाह ने एक मौके से खुशखबरी सुनाई, फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, हमने उसको एक बेहतरीन बच्चे की खुशखबरी दी। एक बच्चा पैदा हुआ, नाम इस्माइल रखा गया, बच्चा बड़ा हुआ, इम्तिहान भी बाकी है। इब्राहिम बच्चा बड़ा हो गया है, तुम्हारी आंखों का नूर है, तुम्हारी आंखों का तारा है, तुम्हारी आंखों की ठंडक है, तुम्हारी जिंदगी की रौनक है, तुम्हारे बुढ़ापे का सहारा है, तुम्हारी जिंदगी में काम आने वाला है। एक लंबी मुद्दत के बाद, दुआओं के बाद तुम्हारे हाथ ये बच्चा आया है, लेकिन इब्राहिम हम तुमसे मांगते हैं, तुमसे कहते
रहे हैं, तुम्हारा इम्तिहान ले रहे हैं, इसको जमा करो हमारे रास्ते में। फलम्मा बलगा माहु साया قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى। लोगो अल्लाह की खातिर जीना सीखो, लोगो अल्लाह की खातिर मरना सीखो, लोगो अल्लाह की खातिर अपना सब कुछ कुर्बान करना सीखो। इब्राहिम को ख्वाब आया, अल्लाह की तरफ से बेटे को ज़बह कर रहा हूँ, बेटे को बुलाया, बेटे आप देखा है तुझे अपने हाथ से ज़बह कर रहा हूँ, फंजुर माज़ा तरा, बता तू क्या कहता है। नेक बनोगे औलाद नेक रहेगी, अच्छे बनोगे औलाद अच्छी रहेगी, नेक बनोगे औलाद सालेह बनेगी, अपने आप को अच्छा बनाओगे औलाद अच्छा बनेगी, नेक औलाद की दुआएं करोगे अल्लाह औलाद को नेक बना देगा। बाप कहता है, सवाल करता है, बेटे ख्वाब देखा है, ज़बह कर रहा हूँ, बता तेरी क्या राय है। कुर्बान जाइए बेटे पर, कुर्बान जाइए बाप और बेटे की मोहब्बत पर। बेटा जवाब देता है, या अबती फालमा कुमर, पूछा आपको जिस चीज का हुक्म मिला मुझसे सवाल करते, मुझसे सवाल कर रहे अबू जान, मैं आपका बेटा हूँ, मैं आपका लाडला हूँ, आपके बुढ़ापे का सहारा हूँ, लेकिन आप भी जानते हैं कि अल्लाह की मोहब्बत के आगे सारी मोहब्बतें कुर्बान की जा सकती हैं, अल्लाह की मोहब्बत पर सारी मोहब्बतों को कुर्बान किया जा सकता है। अबू जान आपको जिस चीज का हुक्म मिला है कर जाइए, सतजिदुनी सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन। ये मोहब्बत होती है, ये मोहब्बत होती है। काबू जान मेरी बात है, घबराइए नहीं, डरिए नहीं, परेशान ना होइए, आंखों से आंसू ना बहाइए। अबू जान इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। फलम्मा फलम्मा असलमा वजल्लहू लिल्जबीन। लोगो अपने आप को मुसलमान कहते हो लेकिन मुसलमान बनना सीखा नहीं, अपने आप को मोमिन कहते हो मोमिन बनना सीखा नहीं, अपने आप को कुरान और हदीस का मानने वाला कहते हो कुरान और हदीस का मानने वाला बनकर बताया नहीं, अपने आप को नबी के तरीके पर चलने वाला कहते हो लेकिन नबी के तरीके पर चलना आया नहीं। आओ सीखो। फलम्मा असलमा बाप और बेटे अल्लाह की मोहब्बत की खातिर उस हुक्म पर अमल करने के लिए तैयार है, लेकिन अल्लाह वो महबूब वो हमारा रब वो हमसे सिर्फ इम्तिहान लेता है, हमारी आजमाइश करता है, देखें ये हमसे ज्यादा मोहब्बत करता है या अपनी फैमिली से ज्यादा मोहब्बत करता है। वतल्लहू लिल्जबीन, बेटे को निटा दिया, छुरी तेज कर दी और कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। अल्लाह ने पुकारा, वना दैनाहू अय्या इब्राहिम, इब्राहिम बस कीजिए, असल इम्तिहान लेना मकसद था, असल आपको आजमाना मकसद था, बेटे की मोहब्बत ज्यादा है या अल्लाह की मोहब्बत ज्यादा है। अब सबक रोया इब्राहिम, आपने ख्वाब सच कर दिखाया, आपने ख्वाब सच कर दिखाया, आप इम्तिहान में कामयाब हो गए। ये मोमिन की जिंदगी है, ये मुसलमान की जिंदगी है। जीना सीखो, अल्लाह की मोहब्बत की खातिर मरना सीखो, अपने आप को मुसलमान बनाओ, अपने आप को नेक बनाओ, अपने आप को अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो। ये इब्राहिम ये इस्माइल ये बाप और बेटे की जिंदगी हमें सबक और पैगाम देती है। मेरे भाई और बुजुर्गों, फैमिली के लिए खानदान के लिए अपने आप को बनाओ, अपने आप को सवारो, अपने आप को अच्छा करो और सिर्फ अपने लिए जिंदगी ना गुजारो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फिक्र इतनी है, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, ऐ अल्लाह रब जअलनी मुकीम अस्सलात व मिन ज़ुर्रियती। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का एक सबक ये भी है कि लोगों के लिए दुआएं करते रहो, अपने लिए भी दुआएं करो, लोगों के लिए भी दुआएं करो। दुआ करते हैं, ऐ मेरे रब जालनी मुहिम सलाती व मिन ज़ुर्रियती, ऐ अल्लाह मुझे नमाजों की पाबंदी करने वाला बना दे, मुझे नमाजों को कायम करने वाला बना दे, साथ साथ मेरी नस्ल को, मेरी ज़ुर्रियत को, मेरे खानदान को, मेरे घर वालों को ऐ अल्लाह नमाजी बना दे। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, ऐ अल्लाह तू ही दुआओं को कबूल करने वाला है। और आगे बढ़े इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से दुआओं का एक सबक और यह है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की मोहब्बत की खातिर अपनी बीवी और अपने बेटे इस्माइल और हाजरा को मक्का की उस जमीन में अल्लाह के हुक्म से वहां छोड़ दिया जहां आज आबादियां हैं, जहां आज जो है जिंदगी और तमाम तर रौनकें हैं, जहां आज बैत वक्त हज के मौके से सिर्फ मस्जिद मस्जिद एहराम के आसपास 20 लाख से ज्यादा लोग मौजूद होते हैं।
जहां आज हर कोई जाना चाहता है, जहां आज हर कोई पहुंचना चाहता है, लेकिन एक जमाना वो था, एक मौका वो था, एक टाइम वो था, कोई नहीं, न इंसान, न जानवर, न चरिंद, न परिंद, सिर्फ रेतीली जमीन, सिर्फ द्वारा, सिर्फ जो है सूरज की धूप, सूरज की तमाशा, गर्मी, शिद्दत की गर्मी, कोई चीज मौजूद नहीं थी। अल्लाह ने इब्राहिम को हुक्म दिया, इब्राहिम जाओ अपनी बीवी हाजरा को, बेटे इस्माइल को उस मैदान में छोड़ करके आओ, उस मैदान में छोड़ करके आओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम गए, बीवी को और बेटे इस्माइल को छोड़ दिया। यहाँ भी कुर्बान जाए, अल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के इन बंदों और इस फैमिली की मोहब्बत पर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मोहब्बत है हाजरा से, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मोहब्बत है इस्माइल से, बीवी और बेटे को छोड़ा, थोड़ा खजूर, थोड़ा पानी छोड़ दिया कि पीने के खाने के काम आएगा। अल्लाह की जात पर भरोसा करते हुए वापस पलटने लगे। बीवी ने सवाल किया, शोहरे नामदार, मेरे सर के ताज, आप तो हमारी जिंदगी का सहारा है ना, आप तो आपके जिम्मे हो कि हमें पाले पोसे, हमारी जिंदगी का रोटी रोजी रोटी का इंतजाम करे, आप ये कहां छोड़कर हमें जा रहे हैं। इब्राहिम की दिल में मोहब्बत थी, वापस हो रहे थे, पलट कर बीवी की तरफ नहीं देखा। बीवी ने दोबारा सवाल किया, जवाब दीजिए, जवाब क्यों नहीं देते हैं, किसके भरोसे छोड़कर जा रहे हो, मैं आपकी, आपका बेटा आपका, हम किसके सहारे जिंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब शौहर की तरफ से दोबारा जवाब नहीं आया, अल्लाह हमारा कभी आला, कहा बोलते नहीं, क्या अल्लाह ने इसका हुक्म दिया है, कहा नाम, कहा अल्लाह ने इसका हुक्म दिया है। तो बीवी का जवाब क्या आता है, ये ईमान, ये तवक्कुल, ये भरोसा, ये यकीन अल्लाह की जात पर हमारा होना चाहिए। आ जाइए, इज़न ला युज़य्युना, आप जाइए, फिराद की जरूरत नहीं है, अगर अल्लाह का हुक्म है तब अल्लाह हमें जाए और बर्बाद नहीं करेगा। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खानदान का ईमान है, ये उनका यकीन है, ये उनका किरदार है, जिए और जिंदगी ऐसे जिए कि अल्लाह की जात पर यकीन, ईमान और तवक्कुल में रत्ती के बराबर आपकी जिंदगी के अंदर कमी नहीं आनी चाहिए। और अल्लाह ने कैसे इस माँ और इस बेटे को बचाया, आप देखें, खाना खत्म हो गया, खजूर खत्म हो गया, पानी खत्म हो गया, नन्ना इस्माइल भूख और प्यास से तड़प रहा। एक माँ की मोहब्बत एक बेटे के लिए कैसी होती है आप जानते हैं, बेहतर जानते हैं आप। जब बेटा प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त नहीं कर पाया और रोने लगा, चीखने लगा, और वो मैदान ऐसा है, वो जगह ऐसी है कि कोई मौजूद नहीं, कि कोई आए, कोई काफिला गुजरे, पानी पिला दिया जाए, कोई काफिला भी वहां से गुजरता नहीं था। मां हाजरा दौड़ी, जहां आज खाने काबा है, वहां से थोड़े फासले पर सफा पहाड़ी, थोड़े फासले पर मरवा पहाड़ी। आज के जमाने में पहाड़ियां मौजूद नहीं है, लेकिन निशानी मौजूद है, उसको शीशे से बंद कर दिया गया। माँ खाने काबा की जो जगह थी जहां पर वो मौजूद थी, वहां से दौड़ी, सफा पहाड़ी पर चढ़ी, देखा कि कोई दूर से नजर आएगा, कोई इंसान, कोई काफिला, पानी मांग लूंगी, मदद मांग लूंगी, कोई नहीं मिला। ये पहाड़ी से उतरी, सफा सफा से मरवा पर गई, वहां पहाड़ी पर चढ़ी, कोई नजर आ जाए, कोई नजर नहीं आया। दोबारा से फिर सफा पहाड़ी पर, कोई नहीं, फिर मरवा पर, कोई नहीं, फिर सफा, कोई नहीं, फिर मरवा, कोई भी नहीं। और फिर उसके बाद सफा पर आई, वहां पर देखा कि कोई मौजूद नहीं है, लेकिन बच्चे की मोहब्बत दिल में थी, भाग भाग कर यहाँ पर आई बेटे के पास, तो देखा कि वहां से पानी निकल रहा है। और ये पानी कहां से निकला जानते हैं, इस्माइल के एड़ियां रगड़ने की वजह से नहीं निकला। ये गलत बात है जो लोगों में मशहूर है, इस्माइल के एड़ियां रगड़ने से नहीं निकला। अल्लाह ने जिब्रील को हुक्म दिया, जिब्रील जाओ, ये लोग हमारी मोहब्बत की खातिर यहाँ ठहरे हुए हैं, हमारे हुक्म पर ठहरे हुए हैं, हम पर ईमान और यकीन और तवक्कुल करते हुए ठहरे हुए हैं। और इस बंदी ने कहा था, अगर अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह इन्हें जाये नहीं करेगा, जाओ इन्हें बताओ, दुनिया को पैगाम दो कि जो अल्लाह पर ईमान रखता है अल्लाह उसे कभी जाये और बर्बाद नहीं करता है, हम इन्हें बचाएंगे। और जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए,
वहां पर अल्लाह के हुक्म से चश्मा जारी हुआ, माँ पलट करके आई, देखा पानी मौजूद है और उस पानी को मोहब्बत से रोकने लगी, बाढ़ बना दिया, उडेर बना दिया, कहा जम जम ठहर जा, और पानी को अपने लिए स्टोर करने की खातिर जमा कर लिया। कुर्बान जाइए, एक माँ की मोहब्बत पर कुर्बान जाइए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर, कहा एक माँ की मोहब्बत थी कि माँ ने बच्चों के लिए पानी रोक लिया, अगर वो माँ पानी को वहां रोकती नहीं तो अल्लाह की तरफ से आने वाला ये पानी दूसरे और इलाकों की तरफ चला जाता और तमाम लोग इससे सैराबी हासिल करते, लेकिन अल्लाह का फजल है, अल्लाह जिसे चाहता है अता करता है। माँ ने वो जमजम का पानी इस्माइल को पिलाया, खुद पिया, और उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाद में जब आए पानी देखा, अल्लाह ने फिर हुक्म दिया कि इब्राहिम यहाँ खाने काबा की तामीर कीजिए। बाप और बेटे ने मिलकर खाने काबा की तामीर करना शुरू कर दिया, खाने काबा की दीवार को ऊंचा किया, बेटा पत्थर ला ला करके बाप को दे रहा है, बाप उस दीवार को ऊंचा कर रहा है, दोनों बाप और बेटे खाने काबा की तामीर से फारिग हुए। यहाँ पर भी सबक है आपके लिए, जब नेक अमल कर ले, नेक अमल करने के बाद अल्लाह से उस अमल की कबूलियत के लिए दुआ भी करे, वो इदियरफाउ इब्राहिम القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم। बाप और बेटे दोनों नबी हैं, पैगंबर हैं, दोनों अल्लाह के चहेते हैं, दोनों अल्लाह के हुक्म पर खाने काबा की तामीर कर रहे हैं। अल्लाह का सबसे अच्छा घर, दुनिया का सबसे अच्छा घर, दुनिया की सबसे अच्छी जगह, वो जगह एक बार आप नमाज पढ़ लें, 1,00,000 नमाजों का सवाब आपको मिलता है, 5 नमाजें पढ़ लें 50,00,000 नमाजों का सवाब मिलेगा, 100 नमाजें पढ़ लें 1,00,00,000 नमाजों का सवाब आपको मिलेगा, वो जगह है। उस जगह की तामीर की, और तामीर करने के बाद फख्र ने क्या, काबा तो मैंने बनाया है। आज हमारे यहाँ लोग देखें, कहते मस्जिद मैंने बनाई है, मदरसा मैंने बनाया है, यतीम खाना मैंने खोला है, ये जो है ये इदारा मैं चला रहा हूँ, फला काम मैं कर रहा हूँ, अल्लाह के लिए कर रहे हो, अल्लाह के लिए छोड़ दो, अल्लाह से उसकी कबूलियत के लिए दुआ करो। बाप और बेटे ने दुआ की, रब्बना रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, ऐ हमारे रब कबूल करने वाला तू ही है, देखने वाला तू ही है, सुनने वाला तू ही है, जानने वाला तू ही है, हमारी तरफ से हमारा ये काम कबूल कर ले। ये किरदार हमारा और हमारा होना चाहिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से। ऐसे ही भाई और बुजुर्गो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से एक और सबक ये है, एक और पैगाम ये है कि हम और आप हमेशा सब्र के साथ जिंदगी गुजारे, हमेशा सब्र के साथ जिंदगी गुजारे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इतनी आजमाइशों में डाले गए, इतने इम्तिहानात में डाले गए, आज तो हम छोटी सी बीमारी पर भी परेशान हो जाते ना, बुखार हो गया तो बुखार से परेशान हो जाते, बुखार को बुरा 1 से 2 दिन 2 से 3 दिन बुखार ज्यादा हो गया तो फिर अल्लाह को भी बुरा भला बोलने लग जाते हैं। सब्र करना सीखिए, अल्लाह के फैसले पर सब्र करना, और सब्र के साथ उस बीमारी उस आजमाइश उस इम्तिहान का मुकाबला करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कितनी आजमाइशों कितने इम्तिहान में डाले गए, कभी वावेला नहीं मचाया, कभी चीखे नहीं, कभी चिल्लाए नहीं, कभी मातम नहीं किया, कभी रोना धोना नहीं, अल्लाह बार बार तू इम्तिहान ले रहा, मेरा ही इम्तिहान ले रहा, क्यों ऐसा कर रहा, कभी अल्लाह से शिकवा नहीं किया, कभी ये शिकायत नहीं की, बल्कि सब्र के साथ हर इम्तिहान को कबूल किया, और उन तमाम आजमाइशों में अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कामयाब भी हुए। सब्र हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा हथियार है, इसीलिए अल्लाह ने कहा इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन, सब्र करो सब्र करो सब्र करो। औलाद नहीं हुई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सब्र किया, अल्लाह ने कहा ज़बह करो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सब्र किया, आग में डाले गए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सब्र किया, बादशाह के दरबार में पहुंचे, कत्ल का कोई खौफ नहीं, सब्र किया, मक्का में छोड़ करके आओ, कोई वावेला नहीं, सब्र किया, एक से एक चीज जिंदगी में आती रही, कभी चीखना चिल्लाना रोना शिकायत करना कभी नहीं, सब्र, इसलिए कि पता था इब्राहिम को आज सब्र कर गया कल रब की तरफ से बदला मिलेगा, क्योंकि रब का वादा है इन्नमा इन्नमा युवस्साबिरूना अजरहुम बिगैर हिसाब। एक तो अल्लाह कहता अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, साथ साथ का मतलब समझते, एक बेटे के साथ बाप हो तो बेटे को कभी ये शक पैदा नहीं होगा कि मेरा बाप मुझे घरे में डाल देगा,
लेकिन अल्लाह जिसके साथ हो उसको तो और शक नहीं होना चाहिए कि अल्लाह मुझे कभी से ऐसी जगह डाल देगा जहां मेरा नुकसान होगा। तो अल्लाह साथ है सब्र करने वालों के। दूसरी बात अल्लाह कहते हैं इन्नमा युवफ़स्साबिरून अजरहुम बिग़ैरि हिसाब, अल्लाह सब्र करने वालों को उनके अमल का बदला पूरा पूरा देगा। और कैसे देगा जानते, बिग़ैरि हिसाब, बगैर काउंट किए, कोई गिनती नहीं, कोई काउंट नहीं करेगा, वो देना है दे देगा। और अल्लाह देगा, कितना देगा हम और आप सोच भी नहीं सकते। तो सब्र करना सीखे, सब्र हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा हथियार है, सब्र हमारी जिंदगी की बहुत बड़ी जरूरत है, सब्र हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा सरमाया है। वो बशरी साबरी, सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है। ऐसे एक और बात इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से, वो ये कि हम अपने खानदान वालों की भी फिक्र करें। जानते हैं हजरत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रिश्तेदार थे। जब वो फरिश्ते आए और उन्होंने ये बताया कि हम लूत अलैहिस्सलाम की कौम को हलाको बर्बाद करने के लिए आए हैं, जो कौम बुराई में मुलव्वस थी, कि मर्दों से ही अपनी ख्वाहिश को पूरी करते थे वो लोग, तो अल्लाह ने हुक्म दिया जाकर के लूत अलैहिस्सलाम की कौम को सब के सब को हलाको बर्बाद कर दो। तो ये फरिश्ते आए पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास, बाद में उन्होंने बताया कि हम लूत की कौम को हलाक करने के लिए जा रहे हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम परेशान हो गए, क्या कहा, इन्न फीहा लूता, कहा जानते हो कि वहां लूत भी रहते हैं, वो तो नबी है, अगर वो कौम को हलाक करोगे तो लूत भी मारे जाएंगे। तो फरिश्ते ने फिक्र देखी, फिक्र आज तो हमारे ना क्या रिश्तेदार रिश्तेदार की टांग खींच रहा, अच्छा हुआ इसका नुकसान हो गया, अच्छा हुआ इसका घाटा हो गया, अच्छा हुआ ये जो है इसका खसारा तिजारत में, दुकान में, मकान में, पता नहीं क्या क्या सोचते हैं हमारा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये नहीं सोचा कि चलो जा रहे मानो बहुत अच्छी बात है, लूत भी मारा जाएगा, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, नहीं कहा इन नफीहा लूता, कहा वह लूत भी रहते हैं। फरिश्ते ने क्या कहा, नहनु आलमु बिमन फीहा, इब्राहिम हमें मत बताओ, हमें ज्यादा पता है कि वहां कौन कौन है, लनुनजियन्नहु वअहलहु इल्ला इम्रातहु, कहा हम लूत को भी बचा लेंगे और लूत पर जो लोग ईमान लाए हैं उनको भी बचा लेंगे, हाँ उनकी बीवी उन पर ईमान नहीं लाई है तो वो नहीं बचेगी, वो नहीं बचेगी, क्यों, इसलिए कि मुजरिमों का साथ उसने भी दिया है, कानत मिनल गाबिरीन, वो भी बुरे लोगों में से थी। तो लूत को और अच्छे लोगों को हम बचा लेंगे और बकिया जो बुरे लोग होंगे उन पर अल्लाह का अजाब आएगा। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की फिक्र है कि कहीं ऐसा ना हो लूत को भी जाने अनजाने में नुकसान पहुंच जाए। हमें भी अपने खानदान वालों की फिक्र करनी चाहिए, किसी मुसीबत से बचने का जरिया और सबब हमें अपने आप को बनाना चाहिए कि ना ही हमारी वजह से, ना ही किसी और की वजह से, ना ही किसी और तरीके से हमारे खानदान वालों में से किसी को भी तकलीफ हो। ये सोच और ये फिक्र हमारी होनी चाहिए। ऐसे ही एक और बात, आखिरी बात, बातें बहुत सारी हो सकती है, मैं इशारे कर रहा हूं आपको, एक और बात कि मेहमान नवाजी करना सीखे हम मेहमान, हमारे यहाँ क्या होता है घर पे कोई आया तो उससे सबसे पहले हम पूछते हैं ठंडा पिएंगे कि गरम, भाई दोनों ला करके रख दो, दोनों ला करके। वलकद जाअत रुसुलुना इब्राहिम बिलबुशरा कालू सलामा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास एक मरतबा कुछ फरिश्ते आए लेकिन इंसानी शक्ल में, तो खूबसूरत नौजवान बनकर के आए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े मेहमान नवाज थे, उनके घर के सामने से मुसाफिर जो भी गुजरता था उसको ठहरा करके उसके लिए अच्छा इंतजाम करते। अब ये मुसाफिर खुद इब्राहिम के घर आए हैं, ये खुद घर आए हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मालूम नहीं हुआ कि ये फरिश्ते हैं कि क्या, उनको लगा भाई इंसान है आए हैं। तो लोगों ने सलाम किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सलाम का जवाब दिया और जानते ये नहीं पूछा कि बकरी का गोश्त खाएंगे कि बड़े का गोश्त खाएंगे, ये नहीं पूछा कि ठंडा पानी लाओ कि गर्म पानी लाओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सलाम का जवाब देने के बाद गए और अपनी आदत के मुताबिक एक बछड़ा जबा किया और बछड़े को जबा करने के बाद पकाया वकाया सारा इंतजाम किया और मेहमानों के सामने ला करके रख दिया, मेहमानों के सामने ला करके रख दिया। ये तरीका होना चाहिए हमारा, ये तरीका हमारा होना चाहिए मेहमान की मेहमान नवाजी में कोई फर्क। देखिए हम ये हमारे यहाँ एक शियार था, हमारे यहाँ एक पहचान, आज तो मोबाइल के फितने में डूब करके हमने तो मेहमान की तरफ तवज्जो ही करना छोड़ दिया। बाज औकात मेहमान अकेले ड्राइंग रूम में बैठा है, कोई पूछने वाला नहीं, बेटा अपने काम से निकल गया, बाप यहां चला गया, कोई पूछने वाला नहीं उसे। ये गलत बात है, ये गलत तरीका है जो हमने इख्तियार कर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम लाए और रख दिया और उसके बाद जानते वो फरिश्ते थे, फरिश्तों को खाने वाने की जरूरत नहीं होती है, तो लोगों ने नहीं खाया, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम डर गए।
तो इब्राहिम सलाम ने पूछा काला आला का बोलो, इब्राहिम सलाम का भाई खा क्यों नहीं हो, खाओ खाना अच्छा नहीं है या आपकी पसंद का नहीं है या आपको कुछ और चाहिए, क्या बात है? तो उन लोगों ने कहा इन्ना उर्सिलना इला कौमिन लूत, इब्राहिम देखो हम इंसान नहीं है, हम इंसान नहीं हम फरिश्ते हैं, दरअसल हम कौमे लूत के पास जा रहे थे लेकिन आपके पास एक काम के लिए ठहर गए, इब्राहिम सलाम डर गए कि भाई क्या बात है, लूट के पास जा रहे थे हमारे यहाँ ठहर गए कोई मामला होगा, तो लोगों ने कहा लू ला खबर डरिए नहीं, आपके यहाँ एक खुशखबरी लेकर के आए, कहा क्या खुशखबरी हो, कहा आपके यहाँ एक और बेटा होगा, कहा हमारे यहाँ बेटा, अब बेटा एक बेटा तो बुढ़ापे में अल्लाह ताला ने दिया था जो हाजरा से इस्माइल पैदा हुए और एक और बेटा, कहा हाँ एक और, कहा किससे, कहा ये सारा से जो आपकी बूढ़ी बीवी है वही सारा अलैहि सलाम भी खड़ी थी, वो मुराद हो कायमतुन फदाहिकत खड़ी थी हंसने लगी ताज्जुब करने लगी हंसने लगी, और शर्मा भी अल्लाह कहता हमें इसहाक की खुशखबरी सुनाई कि आप यहाँ एक और बेटा होगा जिसका नाम इसहाक होगा और फिर इसहाक के बाद इसहाक से याकूब पैदा होंगे सिलसिला चलेगा, तो बूढ़ी औरत एक पैगंबर की बीवी कहने लगी या वैलता आली दुआ नाजूस वहां का बाली शिखा, अफसोस इस उम्र में मेरे यहाँ बच्चा तो बड़ी अजीबो गरीब था, मेरा शौहर बूढ़ा मैं बात नहादा लशई रुचा, तो बड़ी अजीबो गरीब हैरत अंगेज बात है, शौक में मुबतला करने वाली बात, आलू अता जबीन मिन अमरिल्लाह रहमतुल्लाह व बरकातहू अलैकुम अहलल बैत इन्नहु हमीदुन मजीद, का अल्लाह की बंदी तू अल्लाह की रहमत पर ताज्जुब करती है जबकि तू अपनी सौकन को देख के तेरी सौकन के यहाँ बुढ़ापे के बावजूद अल्लाह ने इस्माइल को भेजा था, इस्माइल पैदा हुए थे, अब तेरी इस बुढ़ापे की उम्र में अल्लाह तुझे भी एक बेटा देगा जिसका नाम इसहाक होगा। तो भाई और बुजुर्गो ये मुख्तसर सी बातें थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से जो मैंने निचोड़ निचोड़ कर आपके सामने पेश किया है, वरना एक एक बात पर कई कई घंटों तक बोला जा सकता है, एक एक पॉइंट पर कई कई तरीके से बात की जा सकती है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी उनके बेटे उनकी बीवियां इन सब की जिंदगी, ये खानदान का बड़ा एहसान है उम्मत पर, बड़ा एहसान है इंसानों पर, इनकी जिंदगियों का मुताला करो आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा इंकलाब आएगा, और जैसे आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने का हुक्म दिया गया है ऐसे ही इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को पढ़ें, उनकी जिंदगी का मुताला करें और उनकी जिंदगी से जो सबक मिलता है उन असबाब को उन मैसेजेस को उन पैगाम को अपनी जिंदगी में दाखिल करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को सुनी गई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से सबक लेते हुए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जैसा किरदार, उनके जैसा ईमान, उनके जैसा सब्र, उनके जैसा तवक्कुल, उनके जैसा यकीन अल्लाह हमें भी अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें कुरान हदीस के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक दे, जब तक अल्लाह दुनिया में जिंदा रखे इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खात्मा और खात्मा बिल खैर हो, सल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहम। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रिया नजात जन्नत के हुसूल का सबब साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।